हे गाइस, तो मुझे अपने एक्सट्रीम 125R के वीडियोस पे एक कमेंट आ रहा है कि भाई नए 2026 वाले एक्सट्रीम 125R का पावर मोड में इंजन आवाज़ सुनाओ, कैसे हमें देखने को मिलता है इसका एग्जॉस्ट नोट, या फिर जब राइड करते हैं तो हमें रॉ इंजन का जो ग्रंट है वो कैसा फील होता है। तो इसको लगाते हैं सबसे पहले पावर मोड पे एंड चलो आपको यहाँ पे सुनाता हूँ। ये आपको मिल जाता है एक्सेलरेशन 9000 RPM तक हिट कर रहा है। अब आपको राइड करते हुए सुनाता हूँ। सो देखा गाइस, कुछ इस तरीके का आपको इसको पावर मोड पे आपको यहाँ पे इसका इंजन ग्रंट फील होता है। डेफिनेटली आपको रोड मोड और इको मोड के कंपैरिजन में को एड्रेनल रश दिलाता है ये। जब आप इसको गियर शिफ्ट करते हो और जब पूरा एक्सीलरेटर यहाँ पे लेते हो ना, थ्रोटल पूरा डालते हो, तो आपको इस तरीके से बहुत ही अच्छा यहाँ पे इसके अंदर आपको एक इंजन ग्रंट फील हो पाता है। 125cc का इंजन है, 11.4 bhp एंड 10.5 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क प्रोड्यूस करता है, डिसेंट प्रोड्यूस करता है पावर एंड काफ़ी अच्छा आपको इसके अंदर एक्सेलरेशन मिल जाता है। तो कमेंट करके बताओ आपको इसका इंजन साउंड पावर मोड में कैसा लगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, और भी कोई डाउट है तो कमेंट से पूछ सकते हो, और ज़्यादा भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना न्यू एक्सट्रीम 125R के ऊपर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए।